खांसी, नाक में से हर समय पानी बहना, नजला सबका था। यहाँ पे जितने भी लोग थे 3-4, सबका एक ही चीज करना है। 3-4 पत्ते तुलसी के लेने हैं, उसमें 2 काली मिर्च, हल्का सा शहद मिला के घोल बनाना है और इस घोल को 2 बार लेना है सुबह शाम। पहला काम। दूसरा काम, अदरक और हल्दी, कच्ची हल्दी और कच्चा अदरक घिसा, 1-1 चम्मच इसका रस निकाला, तेज गर्म पानी जितना आप ले सकते हो उसमें डाला और इसका 1-1 चम्मच सिप सिप करके पीना है। अब 1 महीना करना, फिर बताना।